जल्दी चलो मेरे साथ। अरे मम्मी क्या हुआ? तुम चलो तो मेरे साथ। इन्हें देखो, ये खाना नहीं खा रहे हैं। अबे मुंह लटकाए क्यों बैठा है? क्या हुआ? साले तू अपने लिए नया आईफोन ले आया और मेरे पास एक फोन तक नहीं है। ओए बच्चे फोन नहीं चलाते, ठीक है? मुझे एक फोन चाहिए, नहीं तो मैं खाना नहीं खाऊंगा। अरे उसको क्यों परेशान कर रहे हो? जाओ उसके लिए फोन ले आओ। हाँ जल्दी से लेके आ। ठीक है अभी लेके आता हूँ। और हाँ सुनो, उसके बाद में फोन की दुकान पर गया और इसके लिए नया फोन खरीद लाया। ये ले तेरा नया चमचमाता हुआ फोन। साले ये वाला फोन ले आया, मैं तुझको बच्चा दिख रहा हूँ क्या?